والعاقبت للمتقین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین وذریت وعترت وأولیاء امت اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفروا۔ ایک خطبہ اجر میں پڑھے ہیں، سارے مذہباں دے سارے مولوی پڑھتے ہیں، جس بھی کلمہ پڑھے ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کسے کسے مذہب دا، کسے قوم دا، کسے قبیلے دا، کسے علاقے دا، ہوئے مسلمان خطبہ ضرور پڑھتا ہے۔ کوئی پڑھتا ہے حامد و مصلیہ، کوئی پڑھتا ہے نحمد و نصلی الحمد لآلہ والصلاۃ علی آلہا۔ خطبے یہ معنی کہ تعریف اللہ دی تے درود اللہ دے بندیاں تے، اے دا معنی سدا جی گل ہے۔ اس تو بعد اما بعد سے خطبہ شروع کتھوں ہوا ہے، ہوں تو سارے پڑھ رہے ہیں، قدر بادلے پڑھ رہے ہیں، ساڈے بکھی والے بھی یہ پڑھتے ہیں، ہوں تو سارے پڑھتے ہیں، یہ شروع کتھوں ہوا ہے؟ چونکہ لمبی تاریخ نہیں، میں بالکل نیڑے ہو وہ پنجابی چند نیڑے جا بھا ماروں گا صاحب، جدوں کائنات سے پاک رسول آئے نا، جدو رحمت للعالمین اس دھرتی نے آباد فرمایا ہے، اس زمین جدوں پہلی باری پاک رسول دے قدم چومے، نبیاں دا بادشاہ رحمت للعالمین جدوں اس دھرتی تے پہلی باری حضور نے قدم رکھے ہے، جس پیغمبر دے جوڑے عرشاں چومے نے جدوں وہ بادشاہ خود اس دھرتی تے آیا ہے۔ تو میں لفظ بدل کے 5-7 واری لفظ استعمال کیتا ہے، میں ایک واری بھی نہیں آکھیا جدوں محمد رسول اللہ پیدا ہوئی یا جمے، میں ایک واری بھی نہیں آکھیا۔ کیوں نہیں آکھیا؟ اس واسطے اسی تھوڑے جمن والے، جمدے وہ نے جسے جمن ماواں بھی پلیت ہون تو پتر بھی پلیت ہون، گھروں پوچھ لگے ہے جڑی بھی دی بن ماں بنتی ہے وہ نجس ہو جاندی، اور جنہ دیر وہ غسل نہیں کرتی کم از کم ایسے زیادہ تعداد دی 40 دن ہی کم دی ہے کوئی نہیں، تو جنہ چر غسل نہ کرے وہ جاگو دی مسجد وچ بھی قدم نہیں رکھ سکتی۔ اے چھوٹی جی مسجد ہے، چھوٹا جا پنڈ ہے تہاڈا، تو جڑی دی بن ماں بنے اس مسجد چ قدم نہ رکھ سکے، اور دی بہن اور ماں ہے جڑی ماں بن کے لوکے دی مسیتی چ پیر نہ رکھ سکے، بھائی جان اور دی بہن ہے، تو جڑی کعبے وچ آ کے ماں بنے اور ماں ہے۔ جو جنہیں سمجھ آ گئی ٹھیک ہے، نہیں آئی میں کسی اور سنا چڑھا تھا، میرا کہڑے فرق پہ جانا ہے۔ جیڑی ماں بنے تو مسیتی چ نہ آ سکے، مسلمانوں دی سچی کتاب قرآن اپنے گھر بہ کے الماری تو میز تے نہ رکھ سکے، میز تو لے کے الماری یا سپیٹی تے نہ رکھ سکے، ہاتھ نہ لا سکے اور ماں ہے، تو جیڑی کعبے وچ آ کے ماں بنے او لو
आओ मैं त्रीजी वारी गल दुरा के करूँगा, त्रीजी वारी त्री बार मैं गल दुरा करने की कोशिश करूँगा। जिहड़ी धी भैन बीखी दे जागो दे कदराबाद फालीए वेखो दी माँ बने नमाज ना पढ़ सके, कुरान हाथ ना ला सके। हुण गल च रिकॉर्डिंग होंदी फिर मैं आँदी रिकॉर्ड गल करन दी कोशिश करना पिया। एक अल्लाह का घर है शक्लों की भी तकरीबन मिलती जुलती है मुस्ततीली बैतुल्ला शरीफ अजरा मक्का शरीफ से अल्लाह का घर जिस वाई का काला जहा कपड़ा गिलाफ गल पाए है काला जहा मलंगा लिबा तुसा तो वेखे ना जी सऊदी आ रहे काला ज लिबास मलंगा आला। अच्छा लो मैं अपनी बिखी की मौलवी जबान चलो जो काफर लिबास जिस घर पाए है साढ़े मौलवी दिन जी आते जी काफर का लिबास फिरौन पाता है नमरूद पाता है इस जननिया का लिबास लो मैं एक सकेंट भी जाया नहीं करता वो जो बैतुल्ला शरीफ है ना उस हिंदू आला काफर आला तो का जननिया आला लिबास पाए है ते दीन दा बानी है मुहम्मद उहदा नाम है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ते अज प्रकरण आउंदे ने ते अज भी आखरी है बादशाहां दा उस बाद उहनां दुनिया ते रहणा ही कोई नहीं उस घर दा तवाफ करूए वह रसूल जिहड़ा शरीयत दा बानी है जिस निज़ाम तो उहनां अता करना है जिहदा कलमा पढ़ के तुसां मुसलमान होना है। मैं रब्बे काबा की कसम करके सही हदीस पढ़न लगा मैं नहीं पता किन सुखानी है किन लड़ जानी है कोई पता नहीं दिलचस्पी भी कोई नहीं किन खुशी होनी है मैंने कोई यदा दिलचस्पी नहीं किस ने लड़ जानी है मैंने कोई यदा फायदा नुकसान नहीं क्योंकि बादशाह का हुक्मनामा है किताब जिन चाहिए वे किताब का नाम बुखारी शरीफ है किताब उल हज की हदीस है किताब उल हज की लुत्फ वाली गल के हदीस ही पहली है बुखारी शरीफ च किताब उल हज की पहली हदीस है मुहम्मद अरबी बैतुल्ला का तवाफ पै कर दें तो ये अज ही है जिस सारी जिंदगी कभी अखवाया ही नहीं मैंने आखिया अज ही मुहम्मद रसूल्ला सारी जिंदगी नहीं हुआ लो जी काबे का हज है अल्लाह का नबी है अल्लाह का रसूल है अर्श का मेहमान है अर्श उहदे जोड़े चुमद है कला नहीं परिवार नाल लैके नौकर साहब नाल लैके ते हज करूए तो कम अज कम तादाद सवा लख तो लैके ढाई लख तक कम अज कम बंद सवा लख लिखी है ज्यादातर बंद ढाई लिखी मैं तो दो दो फिक्र छड़े ने सवा लख तो लैके ढाई लख तक सहाबा का मजमा है तो पैगंबर इंज करके तवाफ ए काबा पै करते हैं तवाफ ए काबा बैतुल्ला का चक्कर पै लाते हैं बैतुल्ला का चक्कर इतने आ के पैगंबर खलो गए ने चौथा चक्कर आई पिछों वेख्या ना तो पिछे सरकार की बीवी आई तो बड़ी प्यारी बीवी हजूर न जानना तो प्यारी जो समझ गया तो ठीक है नहीं तो मैं पढ़ सकता जो नहीं समझ मैं थोड़ा जो और गल खोल के कर लेना पहले सहाबी की धी है पहला यार रहमत लेन जी अख चार यार आने जी। अच्छा चलो जी किसी यार मनिया तो मुकद्र वसीमा सी तो सरदार मनिया मैं तो जदों का इसरा पिया मैं तो अज तक यार नहीं आख्या मैं खुदा की कसम करके आना आदम तो लेके ईसा तक मैं नबिया ने वेख्या सिर झुका के आने साडा सरदार है जिद नाल यारी का दावा नबी तो रसूल नहीं करते मासूम दावा नहीं करते आने साडा सरदार है तो मैं कि नहीं यार आखा चलो पहला नौकर आख लो पहला मुरीद आख लो इंज आख लेने गल जल्दी समझावे मकसद गल समझा ना जी वो पहला शागिर्द आख लो जरा पछावे हार ना रहा है जंगा च भी सुलह च भी गारा बच्च भी और एडा चेता नौकर तो सरफरमा बरदार जहाँ सहाबी है सरकार का तो वो धी रसूल का आरम है तो मोमना की अम्मी है ठीक है जी तो चौथा चक्कर तो इंज करके सूरज पिछों वेख्या तो फरमान दें मा जा हादा सत बेके एक लफ्ज है मा लाके मा बेके ये लफ्ज आदि से अलग अलग ने लोग मैं तजमा कर चढ़ना वगजाय नहीं करता जिससे आखा ना बीबी दुआन की हो रंग उड़ गया अजे तो जनाब अबू बकर दी मोमना की अम्मी तो रसूल का आरम
तो पैगंबर अलो वेख के फरमाते ने मेरे तो वह वक्त आ गया बुखारी शरीफ पढ़ना पाया, किताब उल हज पढ़ना पाया, किताब उल हज हज भी औरतों का हज उन निसा औरतों का हज, तो पहली हदीस पढ़न लगा तो बुखारी शरीफ च पढ़न लगा, तो दूजी जिद लभ जाए चार पाँच जिलों से बुखारी सारी वीड्डी किताब सजोरी जन लाई तर्जमा रही बगैर तर्जमे तो जी तो जी मैं मंगाई उदो ही सऊदिया तो अब्दुल बाकी वो लिखण वाला तरतीब देने वाला वो आंदा है कि जो सरकार पूछा ना कि होया जो रंग उड गया जो तो माई साहब फरमाते हैं भला वे माई रंग उन्हें सन दसा ना औरतें इस साल चुनता तवाफ कर नहीं सकदियाँ। या रसूल अल्लाह मेरे तो वक्त आ गया जरा आदम दियाँ दियाँ तो जरा आदम दियाँ दियाँ तो आदम दियाँ दियाँ तो आसान करना पाया पंछे और याद बैठा जरा आदम दियाँ दियाँ तो हर महीने वक्त आ मेरे तो वो टाइम आ गया जिहड़ा आदम दियां दियां ते हर महीने वक्त आउंदा मेरे ते वो आ गया है। लो भला वे माई रहिंदा वो तो सानू समझ आ गई वे औरत ऐ वक्त होवे ते औरत हज नहीं कर सकदी। लो न्याद की गल करो रसूल फरमाने फिर के काम करो केड़ा तुसी काबे जो बाहर हो जाओ पता नहीं किन समझ आनी किन नहीं आनी पता नहीं किसी को गल लग जानी है किन समझा जानी है किन सुखा जानी है बहा जानी है किन लड़ जानी है। मुकद्दर ने अपने अपने जिस रसूल आखे ना कहा बेचो बहार हो तो मैं बड़े गौर नाल हदीस पे पढ़दा मैं बड़े गौर नाल बड़े ध्यान नाल यार सुला की पे फरमाते फरमाया कहा बेचो बहार हो जा कहा बेचो बहार हो जा यदा मतलब जिस औरत इस हालत में होवे वह कहा बेच नहीं आ सकती हद हो गई है जी हर महीने पलीत हो जाए जी हर महीने पलीत हो जाए वह हो रे जिहड़ी हर महीने पलीत हो जाए वह हो रे ते जिहड़ी सारी जिंदगी एक सेकेंड भी पलीत ना होवे वह हो रे पता नहीं मैं गल पहुँचा सकियां कि नहीं ये मुकद्दर मेरे नाल ने लो मैं बिल्कुल सादगी करने की कोशिश करूँगा मैं दोबारा ये हदीस पढ़ने लगा जी हूँ मैं तजमा लस बद के करना चूँ मैं करना एक ऐत एक होंगी मफहूम एक ही होंगे लेकिन मैं चेंज कर छड़ना मेरे मालिक कोफी किताब की है जुमला एक ही होंगे जिसमें दूजी बार तजमा करना फिर पहले रंग दे मैं और मैं करना हूँ थोड़ी देर तुम तो दर पर समझ आ जाती हूँ मैं दूजा तजमा करूँगा रसूल धारम है मोमना की माँ है अबू बकर की धी है रजी अल्लाह तआला नुमा हज़रत आयशा सिद्दीका नाँ है तो जिस उन्हें आख्या ना मेरे तो वक्त आ गया जरा आदम दियाँ दियाँ तो आँद है तो तालीम होने लगी औरतों ने भाई औरतान नजर सुन तो काबे नहीं आ सकते भला वे माई रहा इंज हो तो सू समझ आई लेकिन मैं कुछ होर भी चो समझना चाहना मैं भी चो कुछ होर समझना चाहना यदा मतलब मायरों का जिस वक्त आया तो रसूल फरमाया काबे चो बहर हो जाओ मायरी काबे पे जाते हैं एक होर मायरे मैं आँदे वेखे ने वह काबे आँदे ने पे मैं क्या ये क्यों आ रहे हैं आखिर ये ना अम्मी बनना है मैं क्या वो अम्मी भी नहीं बनी तो काबे बहर अम्मी भी नहीं बनी अल्लाह ना पुत्र दिता ना धी दिती है ये अम्मी नहीं तो काबे बिच बने दी हाँ हाँ ये काबे बिच मां मां बने दी मैं क्या जेड़ी मां भी नहीं बनी काबे चो रसूल बाहर कढ़िए होरे जेड़ी मां भी काबे बिच बनी रसूल नहीं बुलाई अल्लाह बुलाइए ए होर लो मैं त्रीजी बारी फिर ही तजमा करना मैं त्रीजी बारी फिर कोशिश करना जेड़ी अम्मी भी नहीं बनी तो नजस हो गई है होर अम्मी है तो जेड़ी माँ भी बनी है तो काबे बिच बनी है ये होर माँ है यदा मतलब है जड़िया मावं भी ना बन तो पलीत हो जाए होर हो जड़िया मावं भी बनन तो पलीत ना होर हो लगा तो अंडरस्टूड समझा गई लो मैं इसे एक अंदाज होर कोशिश करना एक ट्राई मैं होर करना इस जगह पर कई लोगों ने बड़ा शौक बड़ा उलेल आया है तरतीब देने का ए पहला तो दूजा है चौथा पंजवा छेवा नंबर ला नंबरिंग दी उस अपने पहले वेख ही नहीं मैं मेरी पोजिशन की है मैं कौन हाँ पैगंबर के सिहाबन तोलन वाला मेरा वेड़ा कितना कि पैगंबर के नौकरा नंबर नहीं करने वाला चलो जिन्होंने शौक है मैं उन्होंने दावते फिक्र देगा उन्होंने लोगों गल करने की कोशिश करूँ मेरे पैगाम पहुँचा छो गवाह बनाना पाया मैं कोशिश करूँगा जिन्हें आख्या जी एदा पहला नंबर एदा चौथा नंबर एदा पहला एदा चौथा एदा पहला एदा चौथा जिन नंबरें की मैं उन्होंने गल करूँ आप एंज हथ बन के रबे काबा की कसम करके आंदा पाया हूँ नंबरें तो अपनी आप करनी मैं मेहनत दिलचस्पी नहीं चीज़ों मैं क्या आद हो गई है मुकाबला अली नाल तो मां पलीत ऐत गल ना ना हुई यार मतलब ऐत ऐत
ਕਿਹਾ ਤੇ ਗੱਲ ਜਸਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਯਾਰ, ਜੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਹੀ ਤੇ ਕਰ ਲੈਣੇ, ਕੋਈ ਜਾਗੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਫਿਰ ਜਣਿਆ ਕਰਨੇ ਜੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ, ਜੇ ਅਲੀ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ ਪਰ ਤੇ ਮਾਂ ਪਾਕ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਪਲੀਤ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਅਲੀ ਨਾਲ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਢੂੰਡਣਾ, ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਕਰਨ ਦੇ। ਪੁੱਤਰ ਤੇਰਾ ਕਿਸ ਕਾਬਿਲਤ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਅਲੀ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਣ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਪਰ ਮਾਂ ਪਾਕ ਢੂੰਡ, ਪਲੀਤ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਲਓ ਮੈਂ ਹੋਰ ਆਸਾਨ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਇੰਝ ਕਰਕੇ ਰਸੂਲ ਤਵਾਫ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਵਾਫੇ ਕਾਬਾ ਅਤੇ ਸ਼ੌਤੇ ਰਾਬੇ ਚੌਥਾ ਚੱਕਰ ਆਈ, ਸ਼ੌਤੇ ਰਾਬੇ ਚੌਥਾ ਚੱਕਰ ਆਈ ਅਤੇ ਮਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਆਦਮ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਸਾਰੀਆਂ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ, ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਜੀ ਆਦਮ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ, ਦੇਖੋ ਕਮੀਆਂ ਦੀਆਂ ਚੌਧਰੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਕਸੇ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾਹ ਹਰਦੀ ਅਤੇ ਸ਼ਰਮੋ ਜਾ ਕਾਇਮ ਰੱਖੇ, ਆਦਮ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ 'ਤੇ ਉਹ ਵਕਤ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਆਉਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਆਖੇ ਜੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਉਹ ਗੰਦਾ ਖੂਨ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਬਣਦਾ। ਲਓ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ, ਲੁੱਥ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਖੁਰਾਕ ਬਣਦੀ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀ ਅੱਲੋ। ਲਓ ਮੈਂ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਕਰਕੇ ਮਿੰਬਰ ਇੰਝ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਮੈਂ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਪਿਆ, ਜਦੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਹੋਇਆ ਨਾੜਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਅਲੀ ਦੀ ਤਿਸ਼ਾਵਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾੜਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੱਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਓਏ ਹਰਾਮ ਖੂਨ ਦੀ ਪੈਦਾਵਾਰ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ, ਤੇਰੀ ਗਿਜ਼ਾ ਹਰਾਮ, ਤੇਰਾ ਜਿਸਮ ਹਰਾਮ, ਅਲੀ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਨਾ ਹੈ, ਹੁਰਮਤ ਜੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਨਾੜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਿਰੇ ਤੋਂ, ਹਰਾਮ ਖੂਨ ਦੀ ਪੈਦਾਵਾਰ, ਹਰਾਮ ਹੋਰ ਮੁੱਲਾ। ਓਏ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਉਸ ਪਾਕ ਗਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜਿਸ ਗਲੀ 'ਚੋਂ ਆਰਾਮ ਲੱਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਲਓ ਹੁਣ ਮੈਂ ਗੱਲ ਔਖੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਰਨ ਦੀ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਮੋੜ ਵੀ ਕੱਢ ਜਾਵਾਂ, ਟਾਈਮ ਚੁੱਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ, ਮੈਂ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ। ਆਰਾਮ ਖੂਨ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਬਣਦਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਖਾਂ, ਆਰਾਮ ਖੂਨ ਨਾਲ ਹਰਾਮ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਬਣਦਾ ਇੰਜੀ। ਲਿਆਓ ਤਿਰਮਿਜ਼ੀ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਸਿਤਾ ਦੇ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸੁਨੀ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚੋਂ, ਪਹਿਲਾ ਮਕਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਦਾ, ਦੂਜਾ ਮੁਸਲਿਮ ਦਾ, ਤੀਜਾ ਤਿਰਮਿਜ਼ੀ ਦਾ ਅਤੇ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦਾ ਅਤੇ ਹਦੀਸ ਲਿਖਣ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ। ਤਿਰਮਿਜ਼ੀ ਸ਼ਰੀਫ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਈਸਾ ਤਿਰਮਿਜ਼ੀ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਿਆ, ਉਸ ਲਿਖੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਅਲ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰਿਆ ਨਾ ਪਾਕ ਸੂਲ, ਇਹਦਾ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਉਹ ਬੂਹੇ ਲੱਥਾ ਰਾਣ ਦਿਓ, ਇਸ ਗੱਲ ਸਾਰੇ ਸੁਣੀ। ਲਓ ਜੀ ਸਿਆਬਾ ਕੰਨ ਚਾ ਜੋੜੇ, ਕੰਨ ਜੋੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਚਾਚੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਆਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਚਾਚੇ ਅਤੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲ, ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡਾ ਬੂਹਾ ਬੰਦ ਕਰਾ ਛੱਡਿਆ ਅਤੇ ਅਲੀ ਦਾ ਬੂਹਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰੱਖਿਆ ਸੀ। ਸਿਆਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੇ ਪਲਾਨਿੰਗ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬਾ ਬੰਦੀ ਨਾਲ ਵਿੰਗ ਲੀਡਰ ਬਣਾਇਆ ਰਸੂਲ ਦੇ ਚਾਚੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਤਿਰਮਿਜ਼ੀ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਜਿਸ ਗੱਲ ਲਾਈ ਨਾ ਮਸੀਤੀ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਰੇ ਸਿਆਬੀ ਸੁਣਨਾ ਮੈਂ ਗੱਲ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਅੱਬਾਸ ਆ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜੀ, ਜੀ ਚਾਚਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਤੋਂ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਛੱਡੀ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਉਮਰ ਦਾ ਉਸ ਬੰਦ ਕਰਾ ਲਿਓ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਿਓ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੁੜਾ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਉਹ ਹੁਣ ਚੱਕਰ ਉੱਤੋਂ ਕੱਟ ਕੇ ਆਵਾਂਦਾ, ਉਹ ਜਵਾਨ ਜਹਾਨ ਹੈ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਖਤਾਲਾ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਬੂਹਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਬੰਦ ਕਰਾ ਛੱਡਿਆ ਜੇ, ਆਹ ਤਾਂ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਚੱਕਰ ਕੱਟ ਕੇ ਆਓ। ਲਓ ਰੱਬੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਕਰਕੇ ਨਾ ਰਸੂਲ ਪਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਚਾਚਾ ਜੀ ਨਾ ਬੂਹੇ ਬੰਦ ਕਰਾਏ ਅਤੇ ਨਾ ਖੁਲਾਏ ਨੇ, ਨਾ ਮੈਂ ਕਰਾਏ ਨਾ ਮੈਂ ਖੁਲਾਏ ਨੇ, ਬੰਦ ਵੀ ਉਸ ਕਰਾਏ ਅਤੇ ਖੁਲਾਏ ਵੀ ਉਸ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਅੱਗੇ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਜੇ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆਰੇ ਨਾਲ ਬੁਲਾ ਕੇ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ, ਮੈਂ ਦੱਸ ਛੱਡਣਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਜੰਮੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਪਲੀਤ ਆਣ। ਦੁਆਲੀ ਸਾੜੀ ਮੇਰੀ ਪੁੱਛਣ ਜੀ, ਸਨ ਮਾਮਾ ਨੂੰ ਆਏ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਾਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਾਨੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੁੱਫੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਾਦੀ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਤਾਈ, ਅਸੀਂ ਜੰਮੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਲੀਤ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਹੀ ਮਰ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਮੁੜ ਗੁਸਲ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇ ਗੁਸਲ ਜਨਾਜ਼ਾ, ਗੁਸਲ ਹੈ ਮਈਅਤ, ਉਹ ਜੰਮਣ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਗੁਸਲ ਅਤੇ ਮਰਨ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਗੁਸਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਮੁੜ ਗੁਸਲ ਵਾਜਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਕਰਕੇ ਨਾ ਰਸੂਲ ਤਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕੰਨ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣੋ ਸਾਰੇ ਅਤੇ ਕੰਨ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣੋ, ਮੇਰੇ ਪੈਗਾਮ ਸੁਣੋ, ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਆਉਂਦੇ ਕੀ ਪੈ ਪੈਗੰਬਰ ਪਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਕੰਨ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣੋ, ਜੰਮੇ ਤਾਂ ਵੀ ਪਲੀਤ ਹੋ, ਮਰੋ ਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਪਲੀਤ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਹੋਣ ਬੀਬੀਆਂ ਕੋਲ ਹੋ ਕੇ ਆਓ ਅਤੇ ਪਲੀਤ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸਿਵਾਏ ਮੇਰੇ ਤਿਆਲੀ ਦੇ ਅਸੀਂ ਹਰਮਾਂ ਕੋਲ ਹੋ ਕੇ ਆਈਏ ਫਿਰ ਵੀ ਪਾਕ।
मुहम्मद रसूलल्लाह दी हदीस है। नारे तकबीर अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, कुल्ले ईमान नारे हैदरी। लो मैं पाकी दी दलील देन लगा। चौथी पंजवीं अली बादशाह कित्थे ने? काबे विच। यार तुसी कोई बिखी दे हो, जाके क्यों गल्लां करदे हो? उत्ते साडा बिखी दा मौल है ना, काबे दे सामने गारा ही छाणिया दिया तो बंदे ने छक पै गया काबे च आए ना। उत्ते बिखे होण सारे भी गल्लां नहीं जा, बदल गया बिखी हो मलकम बड़ा तरस कीता, हुण बंदे समझ गए ने गल इंज नहीं। रब काबा की कसम करके मैं आंदा पहली बादशाह काबे विच आया। नाम दे गल करना, एक किताब नहीं, नहीं मेरे त्री पैंती किताबा ने सुनिया दी मदरस बुक, छोटिया नहीं है 12-11 तक ना ना बड़िया किताबा, 25-30 किताबा की गल करना पाया। लो किसी नवाला मैं दो चार वाले दस जने रिकॉर्डिंग होंगी भी किस अगेर हो जाती। पहली किताब ना कशफल गुमा फिर मारफत लाइमा किस शिया दिन सुन्नी आलमेदीन हजरत अलामा इबन सब्बाग मालिकी फिके इमाम मालिक का पैरोकार 855 हिजरी धरती छड़ के टुर गया, 855 हिजरी फौत हो गया। यदा मतलब 8वीं सदी बंदा टुर भी गया। आज तो 700-800 साल पढ़ो दी किताब कशफल गुमा फिर मारफत लाइमा, दूजी किताब मकातुल तालबीन हजरत लामा राग बस फहानी अजय मामा पुत्र जमे नहीं जरा कसानी जरा चैलेंज कर रहे। तीजी किताब अल बदाया बन निहाया। चौथी किताब मनाकबे आले अबी तालिब हज़रत अलामा इब्ने अशोब दा मदरस बुकां ने छोटियां किताबां नहीं आन। अली बादशाह पंजवीं किताब मुस्तदरक इमाम हाकम नेशापुरी दी बुखारी दे मुस्लिम दे मेयार दा। अली बादशाह दा ज़हूर काबे विच होया। मैं पढ़ू नहीं, मैं जश्न पढ़ू नहीं, दिहाड़ा ज नहीं जश्न आला, वो तो जश्न होया। तुसे मैंने बुलाया, मैं तुम्हें सुना जश्न की होंदा अमीरे कायनात दा। अली बादशाह दा ज़हूर होया काबे च। मैं सोची पै गया, अली आंदे ने आना अब्द मिन अबी दे का या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह मैं तो थोड़ा नौकर, जिदा नौकर का बेचा वह मालिक कितने होना चाहिए? जिदा नौकर का बेचा वह मालिक ने कितने होना चाहिए? पता नहीं किसने समझाई है कि नहीं। जिदे नौकर दा ज़हूर काबे च होवे, काबे विच जिदा नौकर आवे ओदा बादशाह कित्थे होना चाहिए? लो मैं न्यां दे गल करूं, जे रब्बे काबा दी कसम करके मैं आंदा पिया, जदों मुहम्मद आए ना ए आए ने अबू तालब बादशाह दे नूर महल विच, उदों अबू तालब दा वेड़ा काबे नालों पाकीज़ा आई। काबे नाल बगीज़ा आई, दलील देना। काबे च बुत आन 360 ते किसे दरे आन ते उत्थे आना जा पे टुरदे आ गए ना, बुत आन ना पत्थर दे बने ते जिन्हां दरे आन उन्हां आंदे ने बुतां दे पुजारी। कुरानी टर्म चांदे ने मुशरिक। लो आसान तर्जमा करने आप, कुरानी टर्म चांदे ने पलीत, इन्ना मल मुशरिकूना नजस है, मुशरिक होंदा है पलीत। आद हो गई है जिथे काबा आई ना, जिन काबा आंदे हो पै उ 360 बोते ते दरिजना दरे है वो आंदे आन उत्थे आन। इहदा मतलब जिथे 360 हर नाल एक मान लो 360 पलीत बंदा आउंदा जांदा ही उन काबा मनी बैठा है। और मैं न्यां दे गल करना, अबू तालब दे बूए अगो भी नपाक कोई ना ही लगता। गल तो काफ़ी दूर आ गई यार। लो मैं हजरत अली साहब बादशाह दे फरमान पढ़ा तो मैं मंजर से निकलने की कोशिश करा तो थोड़े जे टाइम से ढेर सारा मैटर दे टुर जावा। अली बादशाह दे बारे, अली बादशाह दी पाक जात दे बारे, रसूल ने इतने कसीदे पढ़े ने पाक रसूल ने। रब्बे काबा की कसम करके मैं आंदा पिया, कोई बंदा ध्यान दाग ना पढ़न लग पा जिंदगी मुक जाती, अली दी फज़ाइल नहीं मुकन। जितने रसूल अल्लाह बयान किए ने, पाक रसूल ने जितने फजाइल अली बादशाह बयान किए ने। अच्छा कुरान मजीद फुरकान हमीद दी जितनी आयत अली दे बारे च नाजिल हुई ने, बंदियां दी जिंदगियां मुक जाण दियां, नस्लां मुक जाण दियां, वो चैप्टर खत्म नहीं होण लगे। मैं हैरान हो गया, मैं दूजा तर्जमा करूँ, मैं हैरान हो गया। अली उस बादशाह का नाँ है जिदे जाकर का नाम मुहम्मद है, जिदे कसीदा गो का नाम मुहम्मद है, जिदी मदा बयान करने वाले बादशाह का नाम मुहम्मद है। अली उस बादशाह का नाम हूँ पाक सुर जो कसीदे पढ़े वो पढ़ा नहीं, बिल्कुल नहीं पढ़ा, नेड़े भी नहीं लगना।
बहुत ज़्यादा हदीस तई बात मेरे दिन मौजूद हैं। एक तूफान है हदीसा का, एक ना थमन वाला सैलाब है। लेकिन मैं जो थोड़ा अगजीन अगर बनाया अरबी अरबाइन के आयाम ने तो मैं आना है मौला हुसैन बादशाह की बाग बारगाह तक। अली का जोड़ धरती से कोई नहीं, मैं नहीं आता पाया। ला फता इला अली ला सैफा इला जुल्फकार ए मुहम्मद रसूलल्लाह की हदीस है। लाउत यन राह था गदन, मैं कल उस मर्द ने झंडा अदा करना है, ये रसूल का फरमान है मेरा नहीं। जो आमर बिन अब्दे वो खंद कबूर करके आए तो रसूल फरमाए मन लिहाज अल कर, कुत्ते का मुँह कौन बंद करेगा? अमर बिन अब्दे वो तो रसूल के सामने अली बादशाह खड़े हो तो जवानी उठती जवानी आई तो सरकारें वेख के फरमान दे बह जा। वो अमर बिन अब्दे वो उस दूजी बारी फिर आंगरा किया, अली बादशाह दूजी बारी फिर खड़े हो, पैगंबर फिर फरमाए इजलिस बह जा। उस तीजी बारी फिर ललकरा मारिया, मैंने तो लफ्ज़ भी याद ने उस कुत्ते जिस वे रसूल आखना पा मन लिया कल। उस तीजी बारी सिर्फ आंगना नहीं किया, उस तीर भी मार छड़िया, तीर आकर रसूल के खेमे तो लग भी गया। उस रसूल फरमाते मन लिया कल, अलिया गुस्से ने कम ध्यान पैन जिस उठे ने तीजी बारी जो सरकार फरमा अमर बिन अब्दे बोध दे तो अली बादशाह फरमाते है कल ही तो दिया इंज कोल बुला के ना सरकार अंदर खेमे जाके अपनी दस्तार अली दे सिर ते सजा के अपनी कमीज़ अली नता करके अपना कमरबंद अली नता करके अपना लिबास सारा अली ने पहना के अपनी छबी अली ने बना के अजय बंदे पूछते हैं छबी होंगी की है? अजय बंदे पूछते भी छबी होंगी की है? अपनी मुकम्मल छबी बना के ना अच्छा नबूवत का सारा लिबास अली दे जिस्म ते फिट करके ना रसूल ने सहाबा के सामने तो जिस हूँ फरमान दस इन्होंने अगे गल कल की मैं क्या अमर बिन अब्दे बोध देते हज़ार बंदे ना कला लड़ता तुझ पर फरमान आओ कल ही है अपने पीर भाइयों ने दस तीस आख्या की आ कोई की पीर दे सारे मुरीद तो पीर भाई होते ना जी दो तुम काम कर दो पीर मुरीद ए सारे सहाबा ने दस तू आख्या की है लो तरीम करूँगा मैं तो जो नवाला चाहिए हो तारीख तारी को खमीस है उस गाबा अल ईसाब अल इस्तियाब अल असाबा नासिक तवारी तबरी तो गिणदा जा सदा नहीं नहीं कोई फायदा नहीं रहा किताबा गिणदा हूँ मैं पढ़ने की कोशिश करूँगा जिस आखिर इन्हें समझा अली बादशाह कहते हैं या रसूल अल्लाह तुम अल्लाह के नबी अल्लाह के महबूब पैगंबर तुम कायनात के बादशाह आज तुम अल्लाह करो दुआ इस मैदान च आदम तो लैके ईसा तक सारे नबिया के दुश्मन सारे रसूलों के दुश्मन सारे तौहीद के दुश्मन इतने करो मैदान चा कट्ठे मेरा वीर देवे मेरी इजाजत मैंने इतों करे रवाना जे मेरे मथे से मुड़का भी आया तो मेरी माओ मेरा ना इधर रखा क्यों है? जो मैं गाजर ना ना वडे तो मूलियां आर ना कटे एडा सोहना बादशाह ते कायनात दी मलका दा शौहर मलका मुल्के बका मलका इस्मत तहारत बंदे मासूम नहीं मनते मैं तो आना मासूम तो गल ही बड़ी अजीब है बंद कमियां दियां दियां मासूम मनिया नहीं मनी दुआड़े लोग को नहीं फलाने जब तक मासूम मर गया फलाने बंदे बंद मुसलियां दियां कमियां दे गै गुजरे पक्की वासा दे जब तक मासूम मन जे नहीं मने तो मुहम्मद दी नहीं मन नहीं जी नहीं मासूम है मैं मासूम नहीं मैं मलका आना पाया मलके इस्मत तहारत मलके मुल्क बका मैं आसान तीन कोशिश करूँगा वह पाक रसूल दी वह पाक दी जिदे बूहे ते सवा लख नबियां दे सिर झुक जाए खतीबाना जुमला नहीं अल्लाह की इज्जत की कसम करके ना पढ़े है जो मैदान माशर होना ना ना द मुनादिन मुनादी ने दा देनी है या जमाल माशर है वह मैदान माशर चाहन आए वह आदम तो लैके ईसा दुआड़िया सारिया उमत सारे नौकर दुआड़े सारे चेले सारे मलैका बुद्धू अबसार अकम अखी थले कर लो सिर झुका लो मलके कहनात आ रही मलके मुल्के बका मलके इस्मत तहारत शहजादी कायनात जिदी चौकट ते हजरत सलमान जहा फारसी बुढ़ा बाबा चिट्टी दाड़ी झाड़ू मारता है
जिस मलके मुल्के बका दे पाक नूर माल से जबरील आके इंज बंद आई जिमें नमाजी खुदा दे हुए थे बंद जिथे मुहम्मद रसूला पैर नान खड़का खगूरे नान मार दे ऐसा पढ़ दे इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्सा जिन मुहम्मद अरबी खुद फरमाते मेरी ज़हरा दी हिजाबुल्ला अल्लाह का हिजाब मेरी ज़हरा दी सैयदत निसाइल आलमीन कनात दी मलक है जिस पाक बीबी की चौकट से सवा लख नबिया का सिर झुक जाता है इंज का मलका हरम अली जिया बादशाह शौहर अल्लाह औलाद अता की वड्डे शहजादे का नाम हसन उत्थे निक्का है ही कोई नहीं सारे एक दूजे तो वड्डे ने एक दूजे तो बादशाह ने कायनात के दूजे बादशाह का नाम हुसैन अली कायनात के बादशाह की मलका धी का नाम सानिए जहरा दूसरी शहजादी तशीफ लियाउण वाले कायनात की ओ मलका जिदा इस कायनात नाल सीर ही कोई ना ये किसी दियोग को पूछा जिदा सीर ना हो गलियां टिकण पाउंदी है कायनात का बादशाह अली रहमतुल्लिल आलमीन दी रहमतुल्लिल आलमीन दी पाक ज़हरा पाक अली तुहाडी औलाद दे मुकद्दर बतूल दा अरश तो प्यारा अल्लाह दी नज़र च वेड़ा अल्लाह दे अरश नालो ज़हरा दा वेड़ा अल्लाह दी नज़र च प्यारा अपने अरश नालो भी उस वेड़े से जो ज़हरा बुलाया ना बड़े पुत्र मेरा अमीर पुत्र हसन मेरा पुत्र अमीर हसन अमी बुलाया जैसे हुसैन की वारी आई तो मलका फरमाना गरीबे करबला जो नहीं समझ आई तो मैं गल खोल के कर छड़ना मस्जिद नबी के अंदर हसन आना रसूल मिंबर छड़ के थले आन शहजादे चाह के बुखारी शरीफ किताब अल मनाकब दी हदीस मुबारक ते पैगंबर इंज हसन बुलंद करके इन नबनी आज सैयद ने मेरा पुत्र सैयद हसन सैयद इन नबनी आज सैयद मेरा सैयद सरदार पुत्र बुखारी पढ़ना पे बुखारी इन नबनी आजा सैयद मेरा सैयद सरदार पुत्र अल्लाह मेरे पुत्र की वजह तो मुसलमानों की जमात सुलह कराता सुलह बादशाह कराते ने सुलह अमीर कराते ने सुलह सरदार कराते ने कमियां को नहीं आती दूजा दिन कदी ना ढाण वाला हुसैन मसीती आया कदी ना डिगन वाला बादशाह किसी साहबी का कपड़ा पैर ना उलझा हुसैन धरती से रब अकबर की कसम करके ना मुहम्मद अरबी को मिंबर छुट गया थले लथे ये भी नहीं आख्या अबू बकर जावे है उमर हुसैन चाह लो अली तुसी लगे जाओ नहीं फरमाया अशरा मुबशरा किसे नहीं आख्या खुद मिंबर तो लथे लैके जाके पुत्र चाह के आंदे ने मिंबर ते आके मैं खलो के इंज भी खा के सामने करके मैं आम बंदे वास्ते मिंबर नहीं छड़िया गरीबे करबला गरीबे करबला है मिंबर ते खलो के मैं इंज हथ बन के खलो गया या रसूला इन्हां दी अम्मी भी एक है इन्हां दा अब्बा भी एक है इन्हां दीआं भैणां भी ओही ने इन्हां दे बिरा भी ओह ने इन्हां दे नानके भी एक घर इन्हां दा दादका वेड़ा भी इको या रसूला ऐ क्यों आख्या जे ऐ मेरा पुत्र अमीर है ते ऐ गरीब है जिस जगह मैं जाता सर सफर करता पाया या रसूला सके बिरा ने बाप भी दूँ का एक कली माँ भी दूँ की मलके मुल्के बका बहना भी सानी ज़हरा दियाँ शहजादियाँ नाना भी मुहम्मद अरबी दादा भी अबू तालब मामे भी घर इको ही तो या रसूल अल्लाह फर्क क्यों पाया जे ए सिरे ते हाथ धर के अमीर पुत्र है मेरा तो ए मेरा गरीब है करबला है फर्क क्यों पाया जे लो मैं सफर कर लग पाया अगला सफर हूँ मेरा ये सफर अगला हूँ मेरा दिल होया तो मेरे नाल टुरे ना हो रब बदल लिया जो कुछ मेन समझे मैं कोशिश करूँगा अमीर कौन होंगे जी मेन समझ आई कोई अमीर बंदा फौत हो ना तो जिसे मनिया पुराने डांडे पे हो अमीर होना है बंदा फौत हो जाए तो कमी आते नहीं मनिया डांड लग पाने दारियां च बैठकों में कोई अमीर होना है
ਤੇ ਕਫਨ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆਂ, ਨਹਾਉਣ ਲੱਗਿਆਂ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਹਣ ਲੱਗਿਆਂ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੰਜੀ ਖੋ ਕੇ ਲਈਏ ਜਿਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਉਹ ਅਮੀਰ ਭਰਾ ਆਉਣਾ ਜਿਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੋਲ ਮੰਜੀ ਖੋ ਕੇ ਲਈਏ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇੰਝ ਲੱਗਣ ਜਿਵੇਂ ਪਰਦੇਸੀ ਆ, ਸਫ਼ਰ ਮੇਰਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੋਨਾਂ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰਿਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਪੈਟਰਨ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ। ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋਵੇ, ਗੁਸਲ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਬਿਰਾ ਹੋਣ, ਅਮੀਰ ਹੋਣਾ, ਨੌਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਣ, ਅਮੀਰ ਹੋਣਾ, ਦਾਰੇ ਪਿਰਾਣੇ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਣ, ਅਮੀਰ ਹੋਣਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਨਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਦੀ ਮੰਜੀ ਚਾਹਣ ਵਾਸਤੇ ਪੰਜਾਹ ਪੰਜਾਹ ਬੰਦਾ ਖਲੋਤੇ ਆਵੇ, ਅਤੇ ਕਲਮੇ ਪੈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਦਲਦੇ ਪੌਣ ਪਾਵੇ, ਕਲਮੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇ ਪਾਵੇ, ਤਬਦੀਲ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਹੁਣ ਅਮੀਰ ਹੋਣਾ, ਅਤੇ ਜਿਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਦੁੱਬੇ ਪਿਆ ਰਹੇ ਹੁਣ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਸੋਚ ਮੇਰੀ ਹੈ ਨਾ ਯਾਰ, ਜੋ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਇਆ। ਲਓ ਬਿੜੀ ਜਾਂਦੇ ਕੋਈ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ। ਮਲਕਾ ਮੁਲਕੇ ਬਕਾ ਜਦੋਂ ਧਰਤੀ ਛੱਡਣ ਲੱਗੇ ਨਜ਼ਾਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਪਾਕ ਜ਼ਹਰਾ, ਮੇਰਾ ਅਮੀਰ ਪੁੱਤਰ ਹਸਨ ਹੈ ਜੀ, ਅਮੀ ਹਸਨੈਨ ਹੈ ਪੁੱਤਰਾ, ਹੁਣ ਜਾਓ ਨਾਨੇ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ। ਹਸਨ ਨਾਨੇ ਨਾ ਕੀ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਥੱਕ ਪਈ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਖੁਦਬਾ ਬੀਬੀ ਦਾ, ਪੁੱਤਰ ਹਸਨ ਨਾਨੇ ਮੇਰਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ, ਸੁਬਤ ਅਲੈ ਅਲ ਮਸਾਇਬੋ ਲਓ ਅੰਨਾ ਸੁਬਤ ਅਲ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਸਿਰ ਨੇ ਲਿਆ ਲਿਆ, ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਇਤਨੇ ਦੁੱਖ ਚਾਏ ਨੇ। ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਜਾਂਦੇ ਜੀ ਪਏ, ਸਰਹੰਦੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੁਲਾ ਹਸਨ, ਪੁਆਂਦੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ। ਅਸਨ ਨਾਨਾ, ਅਸਨ ਆਇਆ ਨਾਨਾ, ਮਸੀਤੀ ਆਵਾਂ ਹੀ ਨਾ ਅਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਲੰਬੀ ਕਰ ਛੱਡਦੇ ਆਓ, ਘੋੜਾ ਮੰਗਾ ਹੀ ਨਾ ਅਤੇ ਰਹਿਮਤੁਲ ਆਲਮੀ ਚੌਂ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆਓ, ਲਗਾਮ ਆਖਾਂ ਹੀ ਨਾ ਅਤੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਧਾਉਂਦੇ ਆਓ, ਨਖੇ ਨਖੇ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਮੋੜ ਕੱਟਦੇ ਆਓ, ਨਾਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵੀ ਟੁਰ ਜਾਓ ਅਤੇ ਅਜ਼ਰ ਤੁਮਰੇ ਲਈ ਆਖਣ ਨੇਮ ਅਲ ਮਰਕਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨੇਮ ਰਾਕਬ ਅਸਵਾਰ ਵੇਖੋ, ਨਾਨਾ ਜੀ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਓ, ਹਸਨ ਆਇਆ ਅੰਮੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਜੱਟ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੁਸੈਨ ਵੇਖਣ, ਬਿਰਾਲ ਫਰਮਾਨ, ਬਾਈ ਜਾਨ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਅਮੀਰ, ਮੈਂ ਆ ਗਰੀਬ, ਅਮੀਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਚ ਹੁੰਦੀ ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਦੀ? ਇਹ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਨਾ, ਸਵਾਲ ਕਿਕਣ ਕਰੀ ਦੀ, ਤਲੀ ਕਿਕਣ ਕਰੀ ਦੀ, ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਜਾਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਹੁਣ ਦੁਆ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਇਸ਼ਤਗਾਸਾ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਅਮੀਨ ਆਖੋ। ਹੁਣ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ, ਨਾਨਾ ਤੇਰਾ ਗਰੀਬੇ ਕਰਬਲਾ ਆਇਆ, ਨਾਨਾ ਤੇਰਾ ਵਸਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਛੁੱਟ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਉਹ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਪਰਦੇਸੀ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਮਾਊ ਦੀ ਕਬਰ ਛੁੱਟ ਜਾਣੀ, ਜਿਹਦੇ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੀ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿਆਰਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀਆਂ। ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਆਇਆ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਚੁਆਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਇੱਕ ਮੰਜੀ ਚਾਹਣ ਵਾਸਤੇ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ। ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਕੱਲੀਆਂ ਡੋਣੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ, ਨਾਨਾ ਹੁਸੈਨ ਆਇਆ। ਨਾ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਕਤਲ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਵੇ, ਅਬੀ ਮਿਖਰ, ਖਾਰਜ਼ਮੀ, ਕਿਰਮਾਨੀ, ਰੌਜ਼ਾ ਤੋਂ ਸ਼ਾਦਾ, ਚਾਰ ਮਕਦਰੀ ਕਿਤਾਬਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਨਾਜ਼ੁਕ, ਤਾਵੀਜ਼ ਕਬਰ ਪਾਸੇ ਹੋਇਆ ਪਾਕ ਸੁਲਬਾਰ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਨਾ ਕਮਰ ਤੱਕ, ਦੋਵਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਜੱਫਾ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਚੁੱਭ ਕੇ, ਜਾਓ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਜਾਓ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਮੀ ਉਲਾਮਾ ਨਹੀਂ ਦੇਵੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਮੀ ਦੇ ਦੁੱਖ ਮੁੱਕ ਗਏ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਮੀ ਸ਼ਿਕਵਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ, ਜਾਓ ਜਾਓ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਜਾਓ ਸ਼ਾਦਾ ਦੇ ਘਰ ਜਾਓ। ਦੋਵੇਂ ਤੋੜੇ ਨੇ, ਬੱਚਾ ਦੌੜਾ ਕੇ ਆਪ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਿਆ, ਸਿਰਾਂ 'ਤੇ ਦਸਤਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ, ਹਸਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਗੇਟ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਸੈਨ ਮਗਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਹਸਨ ਅੰਮੀ ਨਾ ਕੀ ਕਾਲ ਨਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ। ਯਾਰ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਆ ਗਿਆ, ਦੁਆਇ ਅੱਲਾ ਕਮਲਾ ਕਮੀਨ, ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ, ਮਾਰਫਤ ਮਲਕ ਅਤਾ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਉਹ ਸ਼ਹਿਰ, ਉਹ ਬਸਤੀਆਂ, ਉਹ ਮੁਲਕ ਸਦਾ ਆਬਾਦ ਰਹਿਣ ਜਿੱਥੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਖੈਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮਾਲਿਕੁਲ ਮੁਲਕ ਅੱਲਾ ਬਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ ਇਮਦੇ ਅਲੋ ਅਯਾਲ ਨਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਵਾ ਕਾਰਬ ਨਾ ਬਸਤੀਆਂ 'ਚ ਰੱਖੇ, ਆਖਰੁ ਜ਼ਮਾਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮਲਕ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾਏ, ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਫਿਰ ਸੇ ਬਮਾ ਅਲੈਨਾ।